वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि सैलाब मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में सैलाब से अमवात पर इजहार अफसोस किया। उन्होंने कहा वफाकी और सूबाई हुकूमतें सैलाब मुतासरीन की हर किस्म की मदद करेंगी। इनका कहना था मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए कौम को मुत्तहिद होना होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने NDMA को खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से ताउन जारी रखने की हिदायत की। उन्होंने कहा सैलाब मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर वज़ारत IT ने मुल्क भर में 911 हेल्पलाइन फॉल कर दी। मोबाइल नेटवर्क के टावर मुतासिर गैर फॉल होने की सूरत में 911 सर्विस काम करेगी।